तो दोस्तों फिर से स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल त्रिव्हीलर ऑटोटेक में। आज फिट करेंगे दोस्तों ऑयल पंप, बजाज गाड़ी का ऑयल पंप फिट करेंगे। ये देख सकते हैं, ये ओरिंग है, यहाँ पे लगता है। ये ऑयल पंप है दोस्तों, मैं निकाल के दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं ऑयल पंप, ये इसका ये व्हील है, ये इसका रोटर है। इधर गवर्नर व्हील लगता है दोस्तों, प्लास्टिक वाला, कुछ इस तरह से लगता है। ये देखिए, पहले इसको बिठाना है ऐसे, इसमें थोड़ा ऑयल दे देंगे, इसमें थोड़ा ऑयल डालेंगे। अभी रोटर बिठाएंगे, इसमें थोड़ा घुमा देंगे। देखिए कुछ इस तरह काम करता है। इसको हल्का सा ठोकेंगे अभी। ये बैठ गया है अच्छे से। अब इसका ओरिंग लगा देंगे, ये देख सकते हैं। कभी भी डालना तो दोस्तों ये ओरिंग नया डालना, नहीं तो बाद में लीकेज होगा, बहुत बड़ा समस्या खड़ी कर देगा दोस्तों। ये बहुत दिक्कत करता है अगर ये ऑयल लीक होगा तो। इधर से बहुत प्रेशर आता रहता है इधर। कभी भी लगाना तो दोस्तों ये नया ओरिंग डाल देना, नहीं तो ये बहुत दिक्कत करता है। तो ये रहा असेंबली, इसमें थोड़ा रेसी बॉन्ड लगाया हूँ, इसको फिट कर देते हैं। कुछ इस तरह से फिट होगा, नहीं अलग इस तरह से इसको फिट कर देंगे। ये देखिए, ये बैठ गया अच्छे से। अब ये 5 नंबर का एलेंकी है, एलेंकी बोल्ट 5 नंबर है ये, इसका चूड़ी 10 नंबर का है। अच्छे से टाइट करना है, नहीं तो ये टाइट हो गया अच्छे से। ये हो गया दोस्तों। अब ये हम बैलेंसिंग व्हील को फिट करेंगे, देख सकते हैं। मैं पिछले वीडियो में इसका बेरिंग कैसे बिठाते हैं वो डाला था। अगर आप नए हो तो दोस्तों चैनल पे जाके ज़रूर देख लेना कैसे बिठाते हैं बेरिंग। तो चलो दोस्तों ये शुरू करते हैं। अभी इसको लगा देंगे बैलेंसिंग व्हील को, उसके बाद यहाँ पे पंप बिठाएंगे, तो पंप का व्हील, गवर्नर व्हील बोलते हैं उसको, वो बिठाएंगे। पहले इसको लगा देते हैं, तो पहले इधर थोड़ा लुब्रिकेट करेंगे, अच्छे से ऑयल थोड़ा दे देंगे। अब ये व्हील को बिठा देंगे, देख सकते हैं। अभी भी इंजन मारने के टाइम में दोस्तों ऑयल अच्छे से देना पड़ता है, नहीं तो क्या फ्री नहीं रहता इंजन। अब इसको उसका असेंबली लगा देंगे, ये थोड़ा टाइट रहता है, हल्के से ठोकना है, नहीं तो टूट जाता है ये हो गया। दोस्तों हम पुराना नट ही यूज कर रहे हैं, ये बोल्ट। दस नंबर पाने से टाइट कर देंगे इसको।
ये हो गया टाइट। इसे हिसाब से मारना पड़ेगा, नहीं तो ज़्यादा लूज रहेगा अभी तो प्रॉब्लम करेगा। बस इतना ही। ये हो गया कंप्लीट। देख सकते हैं हमारा व्हील बैठ गया, इधर चेक भी नहीं है, अच्छे से घूम रहा है। ये हो गया। अब इसका इधर का ऑयल पंप का ऊपर लगाएंगे, ऑयल पंप लगाएंगे उसको, सॉरी ये गवर्नर व्हील लगाएंगे। इसका पार्ट नंबर है दोस्तों BA 122039। पहले इसका लॉक लगा देते हैं। ये देख सकते हैं ये लॉक है, आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे लगता है ये। इसको पूरा सेंटर में रखना है अच्छे से, नहीं तो ऑयल नहीं बैठेगा। ये सेंटर हो गया पूरा, देख सकते हैं। थोड़ा ऑयल दे देते हैं इसमें। हो गया। अब इसको बिठाना है। ये देखिए, ये इसका जो गैप है दो साइड में, ये गैप इसमें लगेगा, इसमें। बैठ गया, पूरा फ्री घूम रहा है। और इसका यू लॉक रहता है दोस्तों, यू लॉक लगाएंगे। ये देख सकते हैं छोटा सा एक लॉक है, ये लॉक इधर लगता है। बैठ गया, अच्छे से लॉक बैठ गया है। ये पूरी तरह से लॉक कर गया दोस्तों। ये देख सकते हैं लॉक बैठ गया है अच्छे से। तो इसका पूरा कंप्लीट हो गया है दोस्तों, हम आपको बाद में दिखाएंगे। ये सबका कंप्लीट का वीडियो तो मैं डाला हूँ दोस्तों, ये बेरिंग बिठाने का, ये बूस्ट ठोकने वाला। तो अब दोस्तों काम ये है कि अभी चैम्बर का गवर्नर सेटिंग करना है, जो हमारा लीवर होता है। तो दोस्तों ये नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे ये वाला ऑयल सील, ओरिंग, और ये हमारा अंदर का जो गवर्नर का लीवर होता है इधर लगता है दोस्तों, इसका पूरा सेटिंग हम जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो में बने रहें दोस्तों ऐसे ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना दोस्तों। ऐसे डिटेल्स वीडियो में डालता रहता हूँ, पूरा बारीकी से मैं वीडियो बनाता हूँ दोस्तों। मेरा वीडियो लॉन्ग आता है, लेकिन मैं पूरा प्रोसीजर दिखाता हूँ, किसको कहाँ पे लगाना है, क्या करना है, सब मैं वीडियो में डालता रहता हूँ दोस्तों। आई होप ये वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना, और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।